નમસ્કાર સ્વાગત છે હું એક સમાચારો સુરતના લિંબાયત વિસ્તારમાં માથા ભારે બિલ્ડર નો આતંક સામે આવ્યો છે લિંબાયતમાં રૂસ્તમ બાગ વિસ્તારનો માથાભારે બિલ્ડર જુને ખાતકી સ્થાનિકો પાસેથી ફ્લેટ પડાવવા માટે ખોટા કેસો કરી ફસાવાની ધમકી આપતો હોવાના સ્થાનિકો દ્વારા આક્ષેપ કરવામાં આવે છે માથાભારે બિલ્ડરો લોકો પાસેથી બળજબરીપૂર્વક ઓછી કિંમતમાં તેઓના ઘર પડાવી લેતા હોવાના અનેક કિસ્સાઓ પ્રકાશમાં આવતા હોય છે અને સામાન્ય લોકો ફરિયાદ કરવા જાય ત્યારે માથાભારે બિલ્ડરો પોતાની વગ અને રૂપિયાના જોરે સામાન્ય લોકોની ફરિયાદ દબાવવાનો પ્રયાસો કરતા હોય છે ત્યારે સુરતના લિંબાયત વિસ્તારમાં વધુ એક માથાભારે બિલ્ડરનો આતંક સામે આવ્યો છે લિંબાયત વિસ્તારમાં રુસ્તમ પાર્ક ખાતે આવેલ હુમેરા પેલેસમાં રહેતા રહીશો દ્વારા બિલ્ડર જુનેદ કુરેશી ઉર્ફે જુનેદ લઈ સુરત પોલીસ કચેરી ખાતે આવેદનપત્ર આપી યોગ્ય ન્યાયની પેલેસમાં રહેતા રહીશોએ જણાવ્યું કે બિલ્ડર જુનેદ કુરેશી પાસેથી તેઓએ ફ્લેટ તમામ સુવિધાઓ આપવાની શરતે વેચાણથી લીધા હતા બાદમાં બિલ્ડરે ફ્લેટ વેચ્યા બાદ ઉમેરા પેલેસના ફ્લેટ ધારકોને યોગ્ય સુવિધા આપી નહીં હોવાના આક્ષેપ કરવામાં આવ્યા છે

અને પોતાની વગ અને રૂપિયાનો સહારો લઈ માથાભરે બિલ્ડર રહીશોને ત્રાસ આપતો હોવાથી નિઃ બનેલ રહીશો દ્વારા આ મામલે સુરત પોલીસ કમિશનર કચેરી ખાતે આવેદનપત્ર આપી યોગ્ય ન્યાયની માંગ કરવામાં આવી છે नाम, मेरा नाम शेख नूरा है मैं लिम्बाद पुलिस स्टेशन के पीछे सोसाइटी में जुनेद खाट के बिल्डर से एक फ्लैट लिया हूँ उसके अंदर कुछ भी ही काम अभी तक सही तरीके से उसने करा नहीं है और एसीएमसी में ही जाके हम बार बार फरियाद करते हैं तो एसीएनसी वालों को हम टोर्चर करते हैं एसीएमसी कुछ काम अभी तक थोड़ा बहुत किए है एस ने पाछ माले का डेमोलिशन किया है अल्पक हमारी अर्जी के ऊपर और अर्जी के ऊपर करने के बाद में वो जाता है जुनेद खाट की पुलिस स्टेशन लिंबाज पुलिस स्टेशन जाके हमारे नाम की खोटी खोटी खड़ने वाली फरियाद करवाता है और बोलता है अगर तुम लोगों मेरे को छट्टा माला नहीं बनाने देंगे बाकी सब फ्लैट ओनर मेरे साथ में अगर छट्टा माला नहीं बनाने देंगे तो बोले मैं कुछ भी पीछे फ्लैट ओनर को भी परेशान करूंगा और तीको भी परेशान करूँगा और फ्लैट ओनर अगर मेरा साथ देते तो उनको इस तरीके से मेरे पीठ पीछे धमकी देता है कि तुम मेरा सपोर्ट करो नहीं तो तुम्हें भी कुछ भी खा के जे खा के मर मर्जा या कुछ भी होगा इसके जवाबदार बोले फ्लैट ओनर और बिल्डिंग वाले रहे और इसमें भी जी ने जो पांचवे मालिक इसको परमिशन दी या नहीं दी

कभी भी मेरी जान का कुछ भी कर लो इसका जवाब ओनर रहेगा और मेरे नाम की खुटी खुटी फरियाद मत करो तुम लोग को अगर पतेन से जाएगा तो मैं बोले बार बार लिंबात पुलिस स्टेशन जाएगा तुम लोग की खुटी खुटी फरियाद कराऊंगा और फ्लैट ओनर को भी परेशान करो बाकी फ्लैट ओनर मेरे साथ में ही हम कमिश्नर ऑफिस लिए आए फिलहाल कमिश्नर साहब से मिले भी है कमिश्नर कमीशन के लिए जो भी होगा रास्ता अच्छे से अच्छा निकाल के हम देखे बोले जो भी कार्रवाई दोनों साइड से वन सेट क्लियर करेंगे जो भी मसला है क्लियर करेंगे लिबायत में इंक्वायरी करके और इतिहास क्या है जुनेद का ऐसा ऐसा है सर वो पहले से ही कर्जे में डूबा है और जुनेद के इतिहास के अंदर इसके भी अलावा दूसरे भी उसके अपार्टमेंट है जिसके अंदर कुछ उसको बहुत ज्यादा लोस आया तो उसकी सा, सारी जल हम लोग तो के ऊपर काट है अपार्टमेंट के ऊपर और इस तरीके से कहता है कि अगर तुमको नहीं करना है तो तुमने जो भाव में मेरे से फ्लैट लिया वो भाव में भेज दो तो मैं दूसरे किसी और को देता और पार्किंग की सुविधा नहीं लिफ्ट की सुविधा नहीं है और जो अपने मीटर सर्विस मीटर का लोचा है बिल्डिंग में सही तरीके से परसों एक छोटा सा शॉर्ट सर्किट होगा था फायर सिस्टम भी नहीं है उसके अंदर उससे पहले मैंने अर्जी भी किया उसके अंदर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई पूरी पूरी सही तरीके से और हम यही चाहते हैं कमिश्नर साहब से सही तरीके से निर्णय अच्छे से अच्छा निकाल जब चार मालिक की परमिशन तो है किस इसने? जब के के इसको तो एस एनसी जब तोड़ के गया तो इसने बनाया क्यू? किस, किस तरीके से हटेंगे इसके बारे में एस एनसी को जाके आप पता कर सकते हैं मेरा नाम सलमा भी शेख नमिश्नर ऑफिस आए किस आए क्या वजह ये हमें जुनेद बिल्डर बार बार परेशान करता है मेरे हस्बैंड को पूरे बिल्डिंग वालों को बहुत परेशान करता है मतलब में बार बार कंप्लेंट केस कर देता है इस से लेके कर रहा है। वो जैसे ऊपर का छठा माला बनाने तो हमारे मतलब इसके लिए। तो ने रहे अभी बना ही हाँ तोड़ के गए थे मतलब दोपहर और अभी ने बना लिया मतलब तो क्या, क्या आप? चाहते हैं हम इंसाफ चाहते हैं मतलब में हम कमिश्नर ऑफिस आए यही जरूरत परेशान करता है बार बार कम्प्लेन करा देता है मतलब मैं तो ये अच्छी बात कि है बार बार परेशान करना किस तरह हैरान यह करता है परेशान करता। परेशान ये करता है ये कि मैं ऊपर काम करता हूँ तो करने दो मतलब में यार अगर तुमको है, तो तुमको पैसे दे के मकान हमारे को बेच दो हम दूसरे को तो किसी को भी दे, दे देंगे इंसाफ तो आप क्या चाहते हो हम इंसाफ चाहते हैं कि बस ये बार बार केस कबाड़े करना बंद करे और हमारी बिल्डिंग में बार बार परेशान करना बंद कर दे और हमको काम करके देवे बिल्डिंग के अंदर